सुबह बहर सुबह का 6 बजे हैं। आज सुबह सुबह गाँव का मौसम बहुत ज़्यादा खूबसूरत और खुशगवार है। वजह यह है कि आसमान पर कल से बादल छाए हुए हैं और मौसम बहुत ज़्यादा खूबसूरत और खुशगवार बना दिया है। हमने रात मज़े से बाहर गुजार ली यहाँ पर और दिल भाई अभी तक सो रहा है। हमारे जानवरों को सुबह सुबह चारा भी डाल दिया है और बकरों को पत्ते बांधे हैं। अभी हल्की हल्की बूंदाबांदी भी शुरू हो गई है और मुर्गे यहाँ पर इकट्ठे हुए, इनको भी दाना शाना डाल दिया है और अभी ऐसे घर में घूम रही है। और हमारा मैना का परंजा भी यहाँ पर इस पौधे में डाल दिया है और मौसम एंजॉय कर रहा है। हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। मैं मोहम्मद सियाबान, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना। तो किचन में सुबह नाश्ते के लिए तैयारी भी शुरू है। किचन से धुआं निकलता है तो पता लगता है क्या तैयारी शुरू है। और हमारे चूजे भी यहाँ पर जानवरों के साथ घूम रही है और अभी यहाँ पर ये ग्रीन ग्रीन पत्ते खा रहा है। तो मैं किचन में आ चुका हूँ और किचन में सुबह के नाश्ते के लिए तैयारी शुरू है। चाय बिल्कुल तैयार हो चुकी है और यहाँ पर चनक में डाला है और यहाँ पर चूल्हे पर पक रही है गरम गरम पराठे। और पराठों के साथ कुछ खास आज पक रही है और ये है ये चीज़, लेकिन इस चीज़ का नाम मुझे नहीं आता और ये है मकई। तो मकई आज सुबह के नाश्ते में आग पर पक रही है और कुछ तो यहाँ पर पक चुकी है और कितना ज़्यादा अच्छा लग रही है माशाल्लाह। और आज सुबह सुबह हम ये भी खाएंगे, पराठा भी खाएंगे और चाय भी पियेंगे। यहाँ पर एक पराठा बिल्कुल तैयार हो चुकी है और कुछ यहाँ पर पक रही है। तो घर में नाश्ता तैयार हो जाएगी और अभी मैं थोड़ा वॉक के लिए बाहर निकलता हूँ कि थोड़ा वॉक हो जाए। नाश्ते से पहले वॉक बहुत ज़्यादा लाजिमी है। तो दरवाज़ा इस तरह खोल लेता हूँ और बाहर निकलता हूँ। सुबह सुबह बहुत ज़्यादा खूबसूरत ठंडी ठंडी हवा भी चल रही है और बिल्कुल हल्की हल्की बूंदाबांदी भी हो रही है। थोड़ा थोड़ा हल्की हल्की बूंदाबांदी है, इतना ज़्यादा भी नहीं है। सुबह सुबह परिंदों का चहचहाना और ठंडी ठंडी हवा कितना ज़्यादा मज़ा कर लेता है। आज रात कितना ज़्यादा शबनम की है। ये गन्नों के पत्तों पर शबनम चेक करो। जब शबनम पर रोशनी पड़ता है तो बेरो बहुत ज़्यादा खूबसूरत चमकती है। और माशाल्लाह ये गन्ने कितना ज़्यादा बड़े हो गए हैं। तो एक माह बाद गन्नों का कटाई भी शुरू हो जाएगी। फिर इससे गुल निकालेगा और कुछ लोग ये बेचेंगे। हम तो अपने गन्नों से गुल निकालेंगे और आप लोगों को उसका वीडियो भी दिखाएंगे। सुबह सुबह सड़क का किनारा कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रही है और गार्डन भी बहुत ज़्यादा ग्रीनरी दिख रही है माशाल्लाह। रास्ते पर गाड़ी चल रही है क्योंकि सुबह सुबह बच्चों का
स्कूल में जाना होगी, इसी वजह से गाड़ी चल रही है बहुत सुबह सुबह। और नहर भी भरकर बह रहा है माशाल्लाह। सुबह का 6 बजे है और बच्चे सुबह सुबह खेलने के लिए निकले हैं और रास्ते पर यहाँ पर खेल रहा है। पजे से क्या पजे खावरा हाँ, यहाँ पर मिट्टी इकट्ठा कर रहा है और ये बुले के इस पर हम थ्रेशर करते हैं। ये मिट्टी पर पता नहीं ये बच्चे किस तरह थ्रेशर करते हैं। और इस साइड सुबह सुबह बच्चे स्कूल के लिए भी रवाना हो गए। मैंने घर में अभी तक नाश्ता भी नहीं किया है और बच्चे स्कूल के लिए निकल पड़े। इसको बोलते हैं सबक से मोहब्बत। देखो क्यूट क्यूट बच्चे जा रहे हैं स्कूल की तरफ। यहाँ पर हमारा चचा ने सब्ज़ी उगाई थी, कद्दू का बेल और साथ में भिंडी का सब्ज़ी। तो भिंडी तो काट दिया है, अभी और पत्ते करेगा और अच्छा सा और भिंडी भी करेगा। ये एक भिंडी कितना ज़्यादा बड़ी हो गई है यार, देखो। तो इसी वजह से ये काटा है क्योंकि इसमें ऊपर भिंडी होती है और इसका तोड़ाई बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। और यहाँ पर ये केले का खूबसूरत पौधे भी हो गया है। इसने नीचे 2 और केले का पौधे भी किए हैं और यहाँ पर कद्दू का बेले भी है, लेकिन कद्दू का बेले ने फूल किया है, मेरा ख्याल से सब्ज़ी नहीं किया है। ये बिल्कुल नहर के किनारे पर है। इस साइड खूबसूरत परिंदा यानी पाहता खूबसूरत मदम आवाज़ में चहचहा रही है, जो बहुत ज़्यादा मज़ा कर लेता है। सुबह सुबह ये छोटे छोटे बच्चे भी निकले और यहाँ पर रास्ते पर घूम रही है। और ये बच्चा सुबह सुबह खेलने के लिए निकला है। मेरे ख्याल से नाश्ता किया है या नहीं किया है। हालांकि था शामिल 6 में इसके लिए ये बोले कि सुबह का नाश्ता भी मैंने नहीं किया है और खेलने के लिए निकला हूँ। और पीछे ये बच्चे हंस रही है कि हम सुबह का नाश्ता नहीं करते। माशाल्लाह, सुबह गाँव का मौसम कितना ज़्यादा प्यारा लगती है। तो मैंने वॉक कर ली और अभी जा रहा हूँ घर की तरफ। मज़े से घर में सुबह का नाश्ता करेंगे और फिर पेपर के लिए तैयार होंगे और जाएंगे पेपर के लिए, क्योंकि आज हमारा लास्ट पेपर है कंप्यूटर नेटवर्क का। और आज जुम्मे का दिन भी है, तो मेरी तरफ से और मेरे फैमिली की तरफ से आप सब लोगों को जुम्मा मुबारक। तो घर में आ गया हूँ, घर में एंटर होता हूँ और मज़े से सुबह का नाश्ता कर लेता हूँ।
तो मैं घर में आ गया हूँ और इस साइड सूरज बादलों से निकलने का कोशिश कर लेते हैं, लेकिन बादल सूरज निकलने नहीं देता। और कितना ज़्यादा खूबसूरत ग्रीनरी दिख रही है खेतों का, माशाल्लाह। और साथ में ये पहाड़ है ना, वो खूबसूरती में इजाफा कर लेते हैं। और हमारा घर देखो ऊपर छत से कितना ज़्यादा प्यारा दिख रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह सुबह का नाश्ता बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। यहाँ पर चारपाइयों में सुबह का नाश्ता लाइए। सुबह का नाश्ते में है पराठे, साथ में चनक में चाय और यहाँ पर मकाई। तो हम मज़े से सुबह का नाश्ता कर लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुबह का नाश्ता मैंने कर ली और मुर्गियों के लिए हमने सूखी हुई रोटी उठा लिया है। यहाँ पर इस देश की में है, तो अभी यहाँ पर ये मुर्गों को डाल लेते हैं। मुर्गी सबसे पहले हम यहाँ पर इकट्ठा कर लेते हैं। चूज़े और मुर्गी यहाँ पर आएगी, देखो। तो हमने यहाँ पर डाल दिया है मुर्गियों को और मज़े से खा रहे हैं। कितना मज़े से खा रहे हैं सारे के सारे मुर्गी। माशाल्लाह। चूज़े भी खा रही है रोटी और मुर्गे भी खा रही हैं। तो घर का सफाई भी हो गई है और जानवर दीवार वाला साइड से इस साइड कर लिया है और चुपड़े के नीचे बांध हैं। तो मैं साइकिल रवाना कर लेता हूँ। बाज़ार में हमारा कुछ काम है वो कर लेता हूँ। साइकिल यहाँ पर खड़ा है। घर में मैं कॉलेज के लिए बिल्कुल तैयार हो चुका हूँ। घर से बाहर निकला हूँ, जा रहा हूँ कॉलेज में। थोड़ी देर में कॉलेज में भी पहुँच जाऊँगा। आज हमारा लास्ट पेपर है, तो आप लोग मेरे लिए दुआ कर देना कि आज का पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा सा हो सके। तो अभी रवाना हो जाता हूँ। रास्ते में गाड़ी भी मिल जाएगी, तो आम गाड़ों में हम कॉलेज की तरफ जाएंगे। तो जाते जाते मैं इस लोकेशन पर पहुँच चुका हूँ। बारिश हो रही है और हल्की हल्की बारिश हो रही है, लेकिन बहुत ज़्यादा खूबसूरत। और बारिश में भी कॉलेज की तरफ बढ़ रहा हूँ क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा कम है। तो मैं रिक्शे में बैठ गया हूँ और कॉलेज की तरफ रवाना हो गया हूँ। बारिश बरस रहा है हल्की हल्की, लेकिन रुकने का नाम नहीं ले रहा। बहुत ज़्यादा खूबसूरत बारिश बरस रहा है। अच्छा हुआ कि रास्ते पर हमें ये रिक्शे वाला मिल गया और इसमें मैं डायरेक्टली बैठ गया हूँ। आज जुमे का दिन भी है, तो जुमे का नमाज हम काटंग में पढ़ेंगे। वहाँ पर कोई मस्जिद ढूंढेंगे जहाँ पर जुमे का नमाज 1 बजे पर होती है, तो वहाँ पर जुमे का नमाज पढ़ेंगे। तो बारिश में भी मैं कॉलेज में पहुँच चुका हूँ। अंदर कॉलेज में एंटर होता हूँ और फिर नमाज के लिए रेडी होता हूँ। हमारा कुछ दोस्त भी आए हैं कॉलेज में और बारिश में हमारा कॉलेज कितना ज़्यादा खूबसूरत लगती है। जहाँ पर हमारा पेपर है माशाल्लाह, स्कॉलर कॉलेज है काटलांग। तो कॉलेज से हम अपने गांव में आ गए हैं। पेपर ख़त्म हो गई और बहुत ज़्यादा अच्छा पेपर हो गई है। आज पूरा दिन बारिश इतना ज़्यादा बरसा है ना कि मैं आप लोगों को क्या बताऊँ। अभी बारिश थोड़ा रुक गया और हम अपने घर में भी आ चुके हैं। दरवाज़ा खोल लेते हैं और घर में चाय शाय पियेंगे क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा खूबसूरत ठंडी ठंडी है और ऐसे ठंडी मौसम में गर्म चाय बहुत ज़्यादा मज़ा कर लेते हैं। तो दरवाज़ा खोलते हैं और अंदर घर में जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा चुन्नू यहाँ पर बरामदे में कर लिया है और बकरी और चिंटू और पिंटी और हमारा बबली यहाँ पर चुबी के नीचे है।
मौसम बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। चारपाई भी बाहर निकाली गई है घर में और हमारे घर में चाय भी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। मेरे लिए यहाँ पर कप पीला है और चाय के साथ मीठे में है सवैया। तो हम मज़े से चाय भी पियेंगे और थोड़ा सवैया भी खाएंगे। हवा चल रही है और लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडी। तो अभी मैं यहाँ पर अपने व्लॉग को इन कर लेता हूँ। आई होप आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं कल इंशाल्लाह। दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टाटा, टेक केयर।